आखिर अलग अलग जानवर जीरो ग्रेविटी में किस प्रकार रिएक्ट करते हैं। नंबर 1 है फ्रॉग्स। जब इन्हें जीरो ग्रेविटी में छोड़ा गया तो ये घबरा गए कि जमीन कहाँ गई और इधर उधर फुदकने लगे। और जब नासा द्वारा कैट्स को जीरो ग्रेविटी में छोड़ा गया तो ये बौखलाई गई कि जमीन कहाँ और लैंड कहाँ करना है। नेक्स्ट है सांप। हाँ, इन्हें भी जीरो ग्रेविटी में छोड़ा गया था। उसके बाद ये अपने आप में उलझ कर गांठ बन गए। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जीरो ग्रेविटी में सांप तनाव में चले जाते हैं और अपने आप में गांठ मार लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा डोगू, जिसे मतलब ही नहीं ग्रेविटी हो या ना हो, बिल्कुल चिल मार के चल रहा है और मुश्किल से डोगो को मून वॉक करने का मौका मिला। नेक्स्ट है पिजन्स। ये तो जीरो ग्रेविटी में बिल्कुल फड़फड़ा गए और उड़ने की कोशिश करने लगे। और अब अंत में सबसे खतरनाक ये चूहे हैं। इन्होंने तो जीरो ग्रेविटी की ऐसी तैसी करके अपनी खुद की ग्रेविटी बनाने का फैसला कर लिया। वैसे आपको क्या लगता है और किस जानवर को जीरो ग्रेविटी में छोड़ना चाहिए? नीचे कमेंट करो।